नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। और आज मैं आपके लिए एक और वीडियो लेके आया हूँ जो कि सिर्फ खांसी के लिए है। तेज़ खांसी हो, सांस लेने में दिक्कत हो, बलगम हो, छाती में कफ जमा हो, नज़ला वगैरह हो, तो उनको ठीक करने में ये काफ़ी मदद करती है। बेंजो कफ LS जूनियर सिरप है ये, और ये 60 ml में है और ये बच्चों के लिए बनाई गई है। तो वीडियो में बने रहिए। और यदि अगर आप नए आए हो मेरे चैनल पे तो आपसे रिक्वेस्ट है हाथ जोड़ के सब्सक्राइब कर लीजिए मेरे चैनल को एंड बेल आइकन दबा लीजिए ताकि नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आप तक आते रहे। तो चलिए जानते हैं इसके बारे में। लीवोसल्बुटामोल एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड जो कि बेंजो कफ LS जूनियर है। तो चलिए दोस्तों बात करते हैं लीवोसल्बुटामोल एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड जो कि इसके अंदर डाले गए हैं। और यदि किसी बच्चे को खांसी हो, सांस लेने में दिक्कत हो या रात को सो नहीं पा रहा, हल्की हल्की आवाज़ें आ रही है, छाती में से कफ जम गया हो, तो उसको ठीक करने में ये LS काफ़ी मदद करती है। एंड छोटे बच्चों को आप ये दे सकते हैं, डॉक्टर की सलाह लेके दें और घर में आप ये रख सकते हैं। और ये बोतल खोलने के बाद 10 से 15 दिन चलती है, उसके बाद इसका कम हो जाता है। तो अब बात करते हैं इसके डोज की। आप ये दिन में 2 से 3 बार दे सकते हैं छोटे बच्चों को वेट के अकाउंट। और अब बात करते हैं इसे कंपोजिशन की, क्या क्या इसके अंदर डाला गया है। लीवोसल्बुटामोल 0.5 mg डाला गया है। एम्ब्रोलेक्स हाइड्रोक्लोराइड इसके अंदर 15 mg डाला गया है। IP के अंदर 50 mg डाला गया है। तो ये बेस्ट मेडिसिन है बच्चों के लिए, LS बेंजो कफ LS जूनियर। और साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो चेहरे पर रैशेज वगैरह हो सकते हैं, एलर्जी वगैरह, तो आप तुरंत अपने डॉक्टर से मिलें। और प्राइस की बात करें 69 की आपको मेडिकल से आसानी से मिल जाएगी, 60 ml में है। तो आज के लिए इतना ही। उम्मीद करता हूँ वीडियो पसंद आई होगी। सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई नई वीडियो नोटिफिकेशन आपके सामने आती रहे। थैंक यू दोस्तों।